हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय किचन। फ्रेंड्स, अनोखा स्वाद चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस बंद के मौसम में हम चारों तरफ ये बात चल रही है कि हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाना चाहिए, तो इसके लिए प्रॉपर फूड एवं ड्रिंक हमें लेना है। तो मैं आज के आपके साथ एक इम्यूनिटी बूस्टिंग ड्रिंक टी, जो भी आप बोले उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो उसके लिए मैंने एक पैन चढ़ा दिया है, उसमें 1 कप हमने पानी ऐड कर दिया है। गैस के फ्लेम को हमने पहले से ही ऑन कर दिया है। उसमें हम 1/4 टेबलस्पून क्रश किया हुआ अदरक ऐड कर रहे हैं और उसमें जाएगा थोड़ा सा हल्दी का पाउडर। दोनों ही एंटीबायोटिक का काम करती है, तो हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो हमारे जो नानी पर दादी रहती थी, वो ये नुस्खे अप्लाई करते थे। हल्दी का दूध, अदरक की चाय तो हमें लेनी चाहिए, जो हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है। अब हम इसे 1 मिनट के लिए उबाल लेंगे। फिर हमने फ्लेम को देखिए यहाँ बंद कर दिया है 1 मिनट उबालने के बाद। अब हम इसको थोड़ा सा स्ट्रेन कर लेंगे। मैंने यहाँ 1 कप ले लिया है, तो हम इसको पूरे ड्रिंक को यहाँ स्ट्रेन कर लेंगे। आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई करके देखिए। ये जो कफ होता है, सर्दी खांसी या फ्लू के टाइम आप इसे लीजिए, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। बहुत ज़्यादा आराम भी मिलता है खाने से। जब थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब हम इसमें थोड़ा सा ये काली मिर्च का पाउडर ऐड कर रहे हैं और हाफ़ लेमन जूस ऐड कर रहे हैं। लेमन जूस की जो मात्रा है वो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। मैंने यहाँ हाफ़ लेमन जूस यहाँ ऐड किया है। देखिए, लेमन जूस ऐड करने से इसका जो कलर है चाय का ड्रिंक का, वो माने चेंज हो चुका है। तो ये लेमन जूस में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होती है, जो हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद है। और उसमें हम थोड़ा सा उसे स्वीटन करने के लिए मैंने 1 टेबलस्पून यहाँ हनी ऐड किया है। अब सारे इंग्रेडिएंट्स को बहुत अच्छी तरह से हम मिक्स कर ले रहे हैं। मिक्स करने से ही हमारा जो इम्यूनिटी बूस्टिंग ड्रिंक है बहुत ही अच्छी तरह से रेडी हो चुका है। अब इसे थोड़ा सा गर्मा गर्म, थोड़ा थोड़ा गर्म जब रहेगा उसी इस टाइम आप लीजिए। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो आप इसे सुबह के टाइम लेना आप प्रेफर कीजिए, तो बहुत अच्छा लगेगा। और इसका टेस्ट तो पूछो मत, लाजवाब होता है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और उसका टेस्ट कैसे निखर के आता है उसे मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। आपको ये रेसिपी कैसी लगी, तो और इसका टेस्ट भी कैसा लगा वो भी बताइएगा। तो आज के लिए इतना ही। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। बाय बाय।